हाय दोस्तों, आसिफ टेक सपोर्ट में आपसे कुछ स्वागत है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल और चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आज आपके लिए लेके आया हूँ कीबोर्ड, वो भी RGB लाइट के साथ। ठीक है, इसमें आपकी RGB लाइट कनेक्टिविटी है। गेमिंग मोड इसमें है ऑलरेडी, क्योंकि अगर आपको गेमिंग का मजा लेना है तो इसमें जो आवाज़ आती है ना टिक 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 की, वो आपकी इसमें मिल जाएगी और बहुत ही सस्ते दामों में। तो ये हमें अभी बिग बिलियन डेज पर खरीदने को मिला, फ्लिपकार्ट से हमने इसे बाय करा है। तो मैं आपकी इसकी एक झलक दिखा देता हूँ। ये है हमारा कीबोर्ड RGB लाइट के साथ। ठीक है, ओला कंपनी का है। 6 मंथ्स की इसकी वारंटी आती है, 1 साल की इसकी नहीं आती है। और इसमें लाइटिंग फीचर्स और इसका जो आपका गेमिंग का एक्सपीरियंस है ना, बहुत ही अच्छा होने वाला है अगर आप इसे लगा लेते हैं एक बार। ठीक है, लगाने के बाद आपको क्या करना है, जस्ट प्लग करना है एंड प्ले करना है। तो इसकी जो अनबॉक्सिंग है वो आपके सामने कर देता हूँ। ये है आपका ओला का कीबोर्ड, ये देख सकते हो दोस्तों, कितना ही अच्छा लग रहा है। बहुत ही सस्ते दाम में। अगर आप इसके दाम पता करना चाहते हैं तो कितना हो सकता है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। बाकी फिर मैं आपको वीडियो के एंड में इसके प्राइस बताऊंगा। ठीक है, तो इसका जो USB है, USB अच्छा खासा दिया हुआ है। ठीक है, काफ़ी सारी USB अगर आप सस्ते कीबोर्ड खरीदते हैं तो उसमें क्या होता है, ये USB जो है ना, ये USB का जो ये ऊपर का ये है, तो ये जो है मेटल का आता है। तो उसके कारण क्या होता है, काफ़ी सारे उसमें कीबोर्ड्स के इसमें ना जंग लग जाती है। जंग लगने के कारण जो है USB जो है ये ना खराब हो जाती है और फिर ये प्लग नहीं हो पाती। इसके कारण क्या, कीबोर्ड भी नहीं चल पाता। ठीक है, तो ये है इसकी कीबोर्ड की फर्स्ट लुक। आप देख सकते हैं कितने अच्छे ये लग रहे हैं। ठीक है, ये दिया हुआ है आपका मोबाइल होल्डर। अगर आपको मोबाइल रखना है गेमिंग के साथ साथ या लैपटॉप या सिस्टम चलाने के साथ साथ, तो यहाँ अपना मोबाइल आप लगा सकते हैं, हैंग कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको इसको कहीं हैंग करना है तो आप जस्ट इसकी सपोर्ट के हैंग कर सकते हैं। अभी क्या ये प्लास्टिक बॉडी है, मुझे लगा था ये मेटल बॉडी है, पर अभी मैंने जस्ट चेक किया तो ये मुझे लग रहा है प्लास्टिक बॉडी। ठीक है, बट अगर आप जैब्रॉनिक से खरीदेंगे समथिंग 1000 या 1100 के आसपास आएगा, तो वो आपका मेटल बॉडी के साथ ही आ रहा है। ठीक है, तो इसमें जो लाइटिंग है, इसमें 3-4 तरह की लाइटिंग है, येलो, रेड, ब्लू, व्हाइट। ठीक है, तो अभी जस्ट कनेक्टिविटी मैं इसकी करके दिखाऊंगा। और इसके साथ जो इसका जो प्राइस है बहुत ही कम दामों में है। मैं आपको बताऊंगा कितना। आप सोच रहे हैं 1000 नहीं, 800 नहीं, वो भी नहीं, 700 वो भी नहीं है दोस्तों, उससे भी कम है ये। ठीक है, RGB लाइट के साथ आपने पहला कीबोर्ड देखा होगा, इतनी सस्ता में मिल रहा है, और वो भी ओला कंपनी का। ठीक है, ये जो ओला कंपनी का लोगो है, ये लोगो दिया हुआ है और ओला कंपनी का इसमें नाम मेंशन नहीं है, तो मैं इसको जस्ट पीछे करके दिखाऊंगा। तो ये ओला कंपनी का आपको देख सकते हो दोस्तों, लिखा हुआ है। तो अभी जस्ट मैं इसे कनेक्टिविटी करके दिखा देता हूँ। तो गेम जब आप खेलेंगे ना दोस्तों, गेम के साथ साथ आपको बहुत अच्छा ही एक्सपीरियंस होने वाला है जब आप RGB लाइट के साथ कनेक्टिविटी करेंगे। लो लाइट में, मतलब लाइट अपने आप रूम की बंद कर दें और बंद करने बाद जस्ट लैपटॉप की स्क्रीन और आपकी कीबोर्ड की लाइट्स जस्ट ऑन होंगी ना, तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है गेमिंग का। अभी जस्ट क्या है, नॉर्मल कीबोर्ड आप यूज़ करते हैं उसके लिए क्या लाइट चाहिए होती है। विदाउट लाइट का क्या है कि आप इसे यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो इसमें जस्ट हम कनेक्टिविटी करके दिखाता हूँ। इसकी लाइट में आपको दिखा देता हूँ एक बार। अभी क्या है ना, लैपटॉप अंदर रखा हुआ, तो इसलिए फिर मैंने ये चार्जर के थ्रू कनेक्टिविटी किया, क्योंकि ये 5 वोल्टेज का है और मेरा चार्जर भी जो है 5 वोल्टेज का है। तो मैं इसको एक बार लाइट दिखाने के लिए आपको जस्ट कनेक्ट किया। तो आप देख सकते हैं इसमें ये आपकी पर्पल लाइट है, व्हाइट लाइट है, उसके बाद ये आसमानी कलर है इसमें जो है बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद ये ग्रीन लाइट है, येलो लाइट है, फिर आपकी लास्ट में रेड लाइट है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो, देख सकते हैं दोस्तों, लाइटिंग लग रही है। अगर आप इसे गेमिंग मोड में यूज करना चाहते हैं तो जस्ट आपको अपना लैपटॉप में प्लग इन करना है। प्लग इन करने के बाद आपको गेमिंग का एक्सपीरियंस लेना है। जो भी आप गेम खेलते हैं, GTA Vice City, GTA San Andreas या फिर Tekken 3, ठीक है, तो बहुत ही मजा आने वाला है। और इसकी आवाज भी अगर अब मैं आपको सुना दूं तो आवाज भी बहुत अच्छी आती है। ठीक है, तो अभी ये मैकेनिकल कीबोर्ड तो नहीं है, पर मैकेनिकल कीबोर्ड ना होने के बावजूद भी इसमें आवाज़ अच्छी आती है। मैकेनिकल कीबोर्ड अगर आप देखेंगे तो वो आपका 1000-1500 की रेंज में आता है, तो ये आपका बहुत ही कम दामों में है। इसका जो प्राइस है वो आपको बता देता हूँ। इसका जो प्राइस हमें मिला है 599 रुपीज़ का हमें मिला है आफ्टर डिस्काउंट। ठीक है, तो ये फ्लिपकार्ट से मिलेगा आपको 599 का। अगर आपको लिंक चाहिए इसका तो लिंक मैं इसका डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अभी प्राइस क्या चल रहा है वो मुझे नहीं पता, मैंने 3 दिन पहले प्लेस किया था, तो उस टाइम पर जो प्राइस था 599 था। 599 में से बाय करा है। ठीक है, तो इसकी जो लाइटिंग है आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है, और यूज़ करिए, गेमिंग एक्सपीरियंस लीजिए। एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ओके दोस्तों, बाय बाय। और चैनल वीडियो के साथ साथ आप चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ओके, बाय बाय दोस्तों।